हेलो गाइस, अभी मैं एनएसपी रोहिणी साइड पे हूँ और यहाँ पे मैं ये देखेंगे एचवीएसी डक्ट में अपना लीकेजिंग टेस्ट करने आया हूँ करना। नीचे का करना, नीचे का फास्ट फास्ट, ठीक है। करो, ठीक, इधर करो। हाँ, और ठीक है, ठीक, बस हो गया, वो नहीं जाएगा। इस पे आओ, एक लाइन पूरी कर लो, ये वाली पूरी लाइन करो, ये वाली। थोड़ा हाथ दूर से पकड़ो, इधर आ जाओ, पहले ये वाली लाइन का करते हैं ब्रांच का। ठीक, अंदर की तरफ इसको पलटो। ठीक, इधर इसी हम यहाँ पे देखेंगे अपना बोल्ट जॉइंट वगैरह सारा देखते हुए चलेंगे। इधर लगाओ, इधर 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 छोड़ दो। हाथ पहुँचाओ इधर। ये वाला करो, ये बचा हुआ था ऊपर का। ठीक है, आ जाओ, इस पे आओ। वैसे पकड़ो पन्नी को, उस तरह से करो, ऊपर की करो, ऊपर पलटो। हाँ, ऐसे। ठीक, इधर आओ एंड कैप पे। यहाँ पे
ठीक है, उधर वाली ब्रांच पे चलो, यहाँ जाओ, यहाँ से स्टार्ट करो। ठीक है, जाओ। पिक्चर वाला इस पे आओ, इधर का करो। जहाँ तक हाथ जाए कर दो। इस पे करो। और कौन सा ये वाला जॉइंट है ना, ये जॉइंट कर दिया। शायद हो गया था। रुको, आ जाओ, एक ये बचा, ये वाला कर दो, बाकी हम लोग आगे कर चुके हैं उसका। ठीक है, ठीक है, यहाँ पे देखेंगे सभी में अपना शू बेल्ट लगा हुआ है। ये अपना पहला ड्रॉपर है, ये दूसरा ड्रॉपर है, उसके बाद ये यहाँ पे देखेंगे तीसरा ड्रॉपर है, इसमें शू बेल्ट लगा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे चौथा ड्रॉपर देखेंगे, ये शू बेल्ट लगा हुआ है यहाँ पे। ये पांचवा ड्रॉपर है, शू बेल्ट लगा है। ये छठा ड्रॉपर है, इसमें शू बेल्ट लगा हुआ है। ये सातवां ड्रॉपर है, इसमें शू बेल्ट लगा हुआ है। और ये अपना आठवां ड्रॉपर, इसमें शू बेल्ट लगा हुआ है। ठीक है, प्रॉपर समय अपना इसमें पूरा पेंट है। थैंक यू।